ये तो सच है ना। पापा की इज्जत और नाक रखने के लिए प्रेमी छोड़ दो, पति के लिए पीहर छोड़ दो, भाई के लिए प्रॉपर्टी छोड़ दो, बच्चों के लिए नौकरी छोड़ दो। बाहर कोई छेड़े तो बाहर जाना छोड़ दो, अंदर कोई छेड़े तो उम्मीद छोड़ दो। कुछ घटिया लोगों के लिए अच्छी औरतें सिर्फ वही होती हैं जो जीना छोड़ दें और लाश बन जाएं। उनके साथ कुछ भी हो, वो कभी अपने हक के लिए आवाज़ ना उठाएं।